2026 में जो भाई भी एसी में सोना चाहता है, जिसका बिजली का खर्चा भी एक कूलर के जितना हो और प्राइस भी बिल्कुल मुनासिब हो, तो ये वीडियो उन भाई के लिए है। ये आप देख सकते हैं कि 2.3 एम्पेयर पे चल रहा है, 2.4 एम्पेयर पे चल रहा है। 12x12 12x14 कमरे के लिए जबरदस्त है। 1 टन का डीसी इन्वर्टर विंडो एसी है ये। जिसके फंक्शन की बात की जाए तो वाईफाई कनेक्टेड मॉडल है ये, ठीक है। टाइमर लगा सकते हैं आप, इको का ऑप्शन आपको मिल जाता है, मोड है ऑटो, कूल, ड्राई, फैन, इसका टेम्परेचर आप अप डाउन कर सकते हैं। इसके अलावा फैन स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं, स्लीप मोड का ऑप्शन मिल जाता है आपको, स्विंग का ऑप्शन मिल जाता है। ये सारे ऑप्शन आपको इस एक एसी में मिलने जा रहे हैं। अगर इसकी फिटिंग की बात की जाए तो फिटिंग भी बिल्कुल आसान है, आप खुद भी इसको फिट कर सकते हैं। ये इतना हिस्सा आपका कमरे के अंदर आएगा, ये बाकी हिस्सा कमरे से बाहर जाएगा। और इसकी सर्विस की बात की जाए तो किसी भी एसी टेक्नीशियन को बुलाने की जरूरत नहीं है, ये आप खुद भी इसको इजीली सर्विस कर सकते हैं। राब्ते के लिए हमारा राब्ता नंबर आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है, इस नंबर पे आप राब्ता करके हमारी शॉप की लोकेशन भी ले सकते हैं और हमें ऑनलाइन ऑर्डर भी बुक करवा सकते हैं।